الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور صدق الله مولانا العظيم. حضرات گرامی قدر, یہ آیت کریمہ جو ابھی میں نے تلاوت کی ہے ہمیں اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کا حکم دے رہی ہے اور اس بات کا بھی حکم دے رہی ہے کہ آخرت کے دن سے ڈرو. یا ایوہ الناس اتقوا ربکم واخشوا یوما لا یجزی والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شیئا. اس کا ترجمہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے لوگو, اپنے پروردگار سے ڈرو اور اس دن سے بھی ڈرو جس میں نہ کوئی باپ اپنے بیٹے کے کام آئے گا نہ بیٹا باپ کے کام آئے گا, اور یہ دن ضرور آنے والا ہے کیونکہ اللہ کا وعدہ حق ہے. لہذا کہیں دنیا کی زندگی تم کو دھوکے میں نہ ڈال دے. فلا تغرنکم الحیات الدنیا, اور نہ وہ دھوکے باز تم کو دھوکے میں ڈالے یعنی شیطان. ولا یغرنکم باللہ الغرور. اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے آخرت کے ہولناک دن سے ہم کو ڈرایا ہے, جس دن میں کوئی کسی کا کام نہیں آئے گا, نہ باپ بیٹے کے کام آئے گا نہ بیٹا باپ کے کام آئے گا, نہ ماں بیٹی کے کام آئے گی نہ بیٹی باپ کے ماں کے کام آئے گی, نہ کوئی رشتہ دار کسی رشتہ دار کو پوچھے گا نہ کوئی دوست کسی دوست کو پوچھے گا. ایسے دن کے آنے سے پہلے پہلے دنیا ہی میں اپنے آپ کو آخرت کے لیے تیار کر لینے کی ضرورت ہے. یہاں ڈرنے کا مطلب یہی ہے, ڈرو یعنی اس کی تیاری کرو. جیسے اگر ہم کہتے ہیں کہ فلاں جگہ آپ کو جانا ہے اس لیے وہاں کی خوفناکیوں سے ڈرو, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں جانے سے پہلے ایسی تیاری کر لو کہ وہاں کی خوفناک چیزوں سے تم بچ سکو. لہذا آخرت میں پیش آنے والی خطرناک اور ہیبتناک اور ہولناک چیزوں سے اگر بچنا ہے تو دنیا ہی میں اس کے لیے تیاری کر کے جاؤ. یہ ہے اس کا مطلب کہ آخرت کے دن سے ڈرو, اس لیے کہ وہاں کا عذاب بڑا سخت ہے, پریشانیاں بہت گھمبیر ہیں, اور دنیا کی پریشانی ختم ہونے والی لیکن وہاں کی پریشانیاں ختم نہیں ہونے والی. وہاں کی ہر چیز پائیدار ہے, نعمت اگر پائیدار ہے تو وہاں کی مصیبت بھی پائیدار, اس لیے اس سے ڈرایا گیا. حضرات, آخرت کی تیاری کے لیے ایک جانب اللہ تعالیٰ کے حقوق ادا کرنا ہے تو دوسری جانب یہ ضروری ہے کہ بندوں کے حقوق کی ادائیگی کی فکر کی جائے. کسی کا کوئی حق اپنے ذمے نہ رکھے, کسی کو تکلیف نہ دے, کسی کا مال ضائع نہ کرے, کسی کی عزت اور آبرو پر حملہ نہ کرے, اس کو نقصان نہ پہنچائے, اور کسی کو گالی نہ دے, کسی سے بدزنی نہ کرے, کسی سے کوئی ایسا معاملہ نہ کرے جس سے اس کو دکھ ہو, تکلیف ہو, پریشانی ہو. اور اگر کسی کے حق میں کوئی کوتاہی ہو گئی ہو تو اس دن کے آنے سے پہلے پہلے دنیا ہی میں معاملے کو صاف کر لے. حتیٰ کہ اگر اپنے خاص لوگوں کے سلسلے میں بھی کوئی کوتاہی ہو گئی ہو تو ان سے بھی معاملے کو صاف کر لے, کیونکہ وہاں کوئی کسی کے کام آنے والا نہیں. بلکہ وہ دن تو ایسا ہوگا کہ اللہ نے قرآن میں اس کے بارے میں فرمایا,
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه। फरमाते हैं कि उस दिन आदमी भागेगा, किससे भागेगा? अपने भाई से भागेगा, अपनी माँ से भागेगा, अपने बाप से भागेगा, अपनी बीवी से भागेगा, यहां तक कि अपने बच्चों से भी भाग जाएगा। उनमें से हर एक को खुद अपनी अपनी पड़ी हुई होगी, जिसकी वजह से वह दूसरों की तरफ कोई तवज्जो नहीं देगा। एक और मौके पर अल्लाह ताला ने फरमाया, ये सब आयतें गौर करने की हैं, समझने की हैं, और अल्लाह ने इसीलिए कुरान में इन आयतों को उतारा और हमको और आपको खिताब किया और बताया, अल्लाह के पैगंबर को भेजा और फिर हजरत सहाबा इकराम को तैयार किया और उन्होंने इस पैगाम को सारी दुनिया तक पहुंचाया और आज तक के पैगाम हम तक हमारे पास मौजूद है। तो इसलिए नहीं है कि हम इसको न पढ़ें, बल्कि इसलिए है कि हम इसको पढ़ें और इससे इबरत हासिल करें। तो एक जगह पर फरमाते हैं, वला यसलु हमीमुन हमीमा युबसरुनहु यवद्दुल मुजरिमु लौ यफ्तदी मिन अज़ाबि यौमिइज़िन बिबनीहि वसाहिबतिहि वअखीहि वफसीलतिहि अल्लती तुवीहि वमन फिल अर्ज़ जमीअ सुम्मा युंजीहि। फरमाते हैं, वला यसलु हमीमुन हमीमा, उस दिन कोई दोस्त किसी दोस्त को नहीं पूछेगा। दुनिया में तो कभी कभी पूछ भी लेते हैं, और आज तो ऐसा दौर आ गया है कि आज भी ये मंजर दिखाई दे रहा है कि कोई दोस्त दोस्त को नहीं पूछ रहा है, लेकिन फिर भी कुछ कुछ तो पूछ लेते हैं। लेकिन कयामत का दिन ऐसा होगा, अल्लाह कहते हैं ला यसलु हमीमुन हमीमा, उस दिन कोई जिगरी दोस्त भी किसी और अपने दोस्त को पूछ के न देखेगा। कैसा खतरनाक दिन होगा। आगे कहते हैं यो बस सरू न हो, हालांकि वो एक दूसरे को दिखा भी दिया जाएंगे, ये देखो तुम्हारा दोस्त है, ये देखो तुम्हारा दोस्त है, इससे तुम्हारी बड़ी दोस्तियां थी, इससे बिल्कुल तुम्हारा बड़ा ही गहरा ताल्लुक था, लेकिन इसको दिखा दिए जाने के बावजूद भी एक दूसरे को कोई नहीं पूछेगा। आगे कहते हैं यवद्दुल मुजरिमु यौमी इजिन, यवद्दुल मुजरिमु लो यफ्तदी मिन अज़ाबी यौमी इज़िम भी बनी, उस रोज गुनहगार इस बात की आरजू और तमन्ना करेगा कि उस दिन के अजाब से छूटने के लिए फिदिया दे दो, मैं कोई फिदिया देकर इस अजाब से छुटकारा हासिल कर लू। फिदिया किस चीज का देना चाहेगा? उफ़, सुन के कलीजा मुंह को आता है। अल्लाह ताला कहते हैं आदमी मुजरिम इस बात की आरजू तमन्ना करेगा कि कोई चीज फिदिया में देकर मैं यहां के अजाब से छुटकारा हासिल कर लूं। किस चीज का फिदिया देना चाहेगा? अल्लाह कहते हैं बेबनी, अपने बेटों को फिदिया में दे दूं, वो साहिबती ही, अपनी बीवी को फिदिया में दे दूं, वो अखी, और अपने भाई को फिदिया में दे दूं, फसीलती हिलती तो हुई, और अपने कुंबे को जिसमें कि वो रहता है उसको फिदिये में दे दो। बल्कि आगे कहते हैं वमन फिल अर्ज़ी जमीया, बल्कि पूरी जमीन के लोगों को फिदिये में दे दो और अजाब से छुटकारा हासिल कर लो। वहां की खौफनाकी, वहां की परेशानी, वहां की हौलनाकी का ये अंदाजा है जो अल्लाह ने यहां पर पेश किया है। अल्लाह कहते हैं कि वहां पर मुजरिम इस बात की तमन्ना और आरज़ू करेगा कि सारी कायनात को दे दो और मुझको छुटकारा मिल जाए, बच्चों को दे दो, बीवी को दे दो, भाइयों को दे दो, माँ बाप को दे दो, सबको दे दो और मुझको अजाब से छुटकारा मिल जाए। यह है आखिरत का दिन जहां कोई काम आने वाला नहीं। इसीलिए अल्लाह ने उस आयत में फरमाया जो सबसे पहले मैंने तिलावत की थी, यह ऐसा दिन है वत्तकु यौमन ला यज़ी वालिदुन अम वलदिही वला मौलूदुन हुवा जाज़िन अम वालिदिही शैया, न बाप बेटे के काम आएगा न बेटा बाप के काम आएगा। लिहाजा यही सब मामला साफ करके जाओ और वहां के लिए कुछ न रखो। यहां तारीख का एक वाकया याद आ गया
जो हम सब के लिए बड़ा इबरत खेज है वो ये कि एक बादशाह गुजरे हैं अलब पर सलाम, उनके बेटे थे अबुल फत मलिक शाह, बाप के बाद ये बादशाह बने, बड़े इंसाफ पसंद बादशाह थे, बहुत नेक दिल और आदिल बादशाह थे। आपने नाम सुना होगा निजामुल मुल्क तूसी का, जो बड़े आलिम भी थे और अपने जमाने में वजीर भी थे। ये निजामुल मुल्क तूसी मलिक शाह के वजीर थे और उनके वालिद के भी वजीर थे। मलिक शाह के अदल इंसाफ और खौफ आखिरत का एक वाकया किताबों में लिखा है जो बड़ा इबरत खैज है। वो एक बार मलिक शाह अपनी ममलकत के बाद हिस्सों में सैर के लिए अपने लाओ लश्कर के साथ में निकले और मुख्तलिफ जगह सैर करते हुए क्याम करते हुए जा रहे थे। एक इलाके में उनका लश्कर उतरा और वहां लश्करियों को खाने की जरूरत पेश आई। इधर उधर देखा कि कोई चीज मिले, इत्तेफाक से लश्करियों ने देखा कि किसी की बड़ी मोटी तगड़ी गाय वहां पर खड़ी हुई है। तो उन लोगों ने अपनी ताकत और कुव्वत के नशे में यह ख्याल किया कि हमें कौन पूछने वाला है, जो मिले हम ले सकते हैं, हम तो बादशाह के आदमी हैं। ये समझकर उन्होंने उस गाय को पकड़ लिया और पकड़कर उसको ज़बह किया और फिर खूब अच्छे पकवान पकाए और खाकर वहां से मजे उड़ाते हुए चले। ये गाय उस इलाके की एक बहुत ही गरीब बेवा खातून की गाय थी और उस औरत के 4-5 बच्चे थे छोटे छोटे, और वो औरत इसी गाय का दूध निकाल कर बेचती थी और जो कुछ के उससे कमाई होती थी उससे अपने और अपने बच्चों का गुजर बसर करती थी। जाहिर है कि इस वाक्य का किस कदर गहरा असर उस औरत पर हुआ होगा। चुनाचे जब उस औरत को इसका इल्म हुआ कि मलिक शाह के लश्करियों ने उसकी गाय को काट कर खा लिया तो बहुत परेशान हुई, और ये फितरी बात भी थी, और उसने रोना पलाना शुरू किया क्योंकि अब उसके पास इसके बच्चों के लिए और उसके लिए गुजर बसर का कोई इंतजाम न था। अब न रोती तो क्या करती, न परेशान होती तो क्या करती, न खाने का कोई नज्म है न किसी और चीज का। जब उसने रोना पलाना शुरू किया तो लोग जमा हो गए, गांव वाले, और उन्होंने कहा कि क्या वाकया है। उसने कहा मेरी गाय के साथ ये मामला पेश आया, अब मेरे पास गुजर बसर का कोई इंतजाम नहीं है, अब न रोऊं तो क्या करूं। वाकया मालूम करके वहां के लोगों ने उस औरत को मशवरा दिया कि बादशाह मलिक शाह इसके बारे में इत्तला मिली हुए कि वो हमारे इलाके में आया हुआ है और आजकल में हमारे शहर के फुलां पुल के ऊपर से उसकी सवारी गुजरने वाली है, लिहाजा तो ऐसा कर के इस पुल के ऊपर जाकर खड़ी हो जा और जब मलिक शाह वहां पर पहुंचे तो तू उसकी सवारी को रोक लेना और रोक कर अपना दुखड़ा सुलाना और उसके लश्कर की शिकायत पेश करना, हो सकता है कि मलिक शाह इसका कोई बदल तुझको दे दे। औरत के समझ में आ गई बात, उसने सुनने के बाद तसल्ली पाई, लोगों के मशवरे के मुताबिक शहर के उस पुल के ऊपर जाकर बादशाह के इंतजार में खड़ी हो गई। अब इंतजार में खड़ी है कि अब आएगा तब आएगा, अब आएगा तब आएगा, बहुत देर हो गई। बहरहाल देर आयत दुरुस्त आयत, यहां तक कि अल्लाह अल्लाह करके इंतजार की घड़ियां खत्म हो गई और उसको नजर आया कि बादशाह की सवारी आ रही है। यहां तक कि जब बादशाह की सवारी बिल्कुल उस पुल के पास पहुंची तो वह औरत अचानक बादशाह के सामने जाकर खड़ी हो गई। पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस ने उसको वहां से हटाना चाहा, डांटना चाहा, मगर नेक दिल और इंसाफ पसंद बादशाह मलिक शाह ने कहा कि नहीं नहीं, उसको मत रोको, उसको आने दो, अपना दुखड़ा सुनाने दो, हम उसकी बात को सुनेंगे और देखेंगे कि वह आखिर कहना क्या चाहती है। फिर बादशाह ने अपनी सवारी को रोक दिया और उस औरत से पूछा कि क्या तुम्हारी
हाजत है, क्या जरूरत है? उस औरत ने कहा, क्या है बादशाह, मैं गरीब औरत हूं और बेवा हूं, मेरे शौहर का इंतकाल हो चुका है और मेरे चार पांच बच्चे हैं और मेरे पास एक गाय थी जिससे मैं दूध दोह कर बेचती थी और उससे अपने और अपने बच्चों का गुजर चलाती थी। अब वाकिया यह हुआ कि इस गाय को आपके लश्करियों ने जुल्मन पकड़कर काट दिया और पकाकर खा लिया। अब मेरे पास गुजर बसर का कोई इंतजाम नहीं है, मैं गमजदा हूं, परेशान हूं, इसलिए तुम्हारे सामने फरियाद लाई हूं। बादशाह गौर से उसकी बात को सुन रहा था और अभी कोई जवाब भी नहीं दिया था। यह कहते हुए औरत ने बादशाह से खिताब करते हुए कहा, यहां पर सुनिए, बहुत ही अजीब बात है, बहुत गहरी बात है, दिल को छू लेने वाली बात है, इबरत खेज बात है। कि उस औरत ने बादशाह से खिताब करते हुए कहा, ऐ बादशाह, यह है मेरा मसला, अब मैं आपसे पूछना ये चाहती हूं कि आप मेरा फैसला इसी पुल पर कर देना चाहते हैं या उस पुल पर करना चाहते हैं, यानी कयामत के पुल पर जिसको पुल सिरात कहते हैं। अगर यहां पर कर दो तो ठीक, नहीं तो मैं तो कुछ नहीं करूंगी, अल्लाह के सुपुर्द करती हो और वह कयामत में उस पुल पर तुम्हारे से बदला लेगा। यह सुनकर बादशाह पर फिक्र आखिरत की वजह से कपकपी तारी हो गई और वो कांपने लगे और फौरन कहने लगे कि नहीं नहीं, मैं तो इसी पुल पर अभी अभी तेरा फैसला करता हूं और तेरे मसले का हल करता हूं, कयामत वाले पुल तक इंतजार करके मुझको रुसवा न करना। बादशाह ने यह कहकर अपने खादिमों को फौरन हुक्म दिया कि इस औरत को हमारी तरफ से उसकी एक गाय के बदले में 100 गायियां दे दी जाए। और फिर जब तक वो गायियां लाई नहीं गई और उस औरत के हवाले नहीं की गई, बादशाह वहीं खड़े इंतजार करते रहे। और जब वो गायियां लाकर उस बेचारी को दे दी गई, तब वहां से वो बादशाह उसको खुशहाल देखते हुए, उसके बच्चों को खुशी में देखते हुए वहां से रुखसत होता है। हजरात, यह है इस दिन के खौफ का हाल, आखिरत के दिन के खौफ का हाल, कि वहां की पकड़ से इंसान खौफ खाए और दुनिया ही में सबके हुकूक और सब चीजों को अदा करने की कोशिश और फिक्र करे। आज इसकी सख्त तरीन जरूरत है। अल्लाह ताला मुझे भी आपको भी फिक्र आखिरत अता फरमाए, आखिरत के दिन का डर अता फरमाए और अल्लाह की इताअत और फरमाबरदारी और मखलूकात के हुकूक को अदा करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।